चंपा चल तुझे मेरे हाथ से बना हुआ एक मशीन दिखाता हूँ। देख इस वाले बटन को दबाने से दूध अपने आप से निकलेगा और इस वाले बटन को दबाने से दूध अपने आप पास आएगा। और सबसे मजेदार बात यह है कि इस वाले बटन को दबाने से दूध अपने आप तुझे पिलाएगा। चल आज मैं तुझे दिखाती हूँ कि मशीन कैसे काम करती है।